वाला है और आप सब देख रहे हैं कि हम अभी राफ्टिंग जा रहे हैं और सभी के सभी एंजॉय करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। साउंड रिकॉर्ड हो रहा है ना, साउंड भी ओके। आप जैसे देख रहे हैं अभी बारिश का मौसम है, लेकिन कुछ लोग घबरा रहे हैं, लेकिन हम जो है फिर भी राफ्टिंग करेंगे और तैयार हैं राफ्टिंग के लिए मजबूत इरादों के साथ। और आप जो है देखते रहिए, आइए और पानी में जा रहे हैं लेकिन कान फाड़ेंगे। कहते हैं यो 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 एक नंबर।